कोरोना संक्रमण की बात करें तो सूखी खांसी कोरोना वायरस का सबसे सामान्य लक्षण है। एक रिपोर्ट की माने तो कोरोना वायरस से संक्रमित 60 में से 82% मरीजों में शुरुआत में सूखी खांसी की समस्या देखने को मिलती है। सूखी खांसी का मतलब है खांसते वक्त बलगम का बाहर न आना। लिहाजा अगर आपको अचानक सूखी खांसी की समस्या महसूस हो रही है तो आप अपना कोरोना टेस्ट करवा सकते हैं। सामान्य सर्दी, खांसी या फ्लू की वजह से होने वाली खांसी की समस्या दवा लेने या कुछ घरेलू उपाय की मदद से कुछ दिनों में ठीक हो जाती है। लेकिन अगर खांसी की समस्या लंबे समय तक लगातार बनी रहे तो यह भी कोरोना वायरस से संक्रमित होने की निशानी हो सकती है। अगर आपको हफ्ते भर से ज्यादा खांसी की समस्या रहे या फिर एक दिन में 3 से 4 बार ऐसा हो कि आप लगातार 1 घंटे तक खांसते रहें तो इसे भी इग्नोर ना करें, कोरोना टेस्ट जरूर करवाएं। अगर सामान्य खांसी की समस्या होगी तो मरीज को सांस फूलने या सांस लेने में तकलीफ की समस्या सामान्य तौर पर नहीं होगी। लेकिन अगर आपको खांसी और बुखार के साथ सांस लेने में भी तकलीफ महसूस हो रही है, आप हांफने लग रहे हैं, तो यह भी कोरोना संक्रमण का एक मजबूत संकेत हो सकता है। कोरोना से संक्रमित करीब 40% मरीजों में सांस फूलने का लक्षण देखने को मिला है। अगर किसी व्यक्ति को सूखी खांसी के साथ बुखार, थकान और गले में खराश की भी समस्या हो तो यह कोरोना वायरस का संकेत हो सकता है। ऐसे में अपने आसपास किसी डॉक्टर से जरूर संपर्क करें।